वेलकम बैक दोस्तों, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल जीएम मेडिकल नॉलेज में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं कफ क्यूब सॉफ्ट जेल। ये कैप्सूल है दोस्तों, इसके बारे में हम आज आपको बताने वाले हैं। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन दबाएं। दोस्तों, कफ क्यूब दोस्तों, ये कैप्सूल खांसी, सर्दी, जुखाम में काम करता है। इसका इस्तेमाल खांसी, सर्दी वाली खांसी, जुखाम, सर दर्द में किया जाता है दोस्तों। और सीने पे कफ जम जाता है, उसमें इसका सर्दी की वजह से उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। इसका बहुत अच्छा साल्ट है दोस्तों। इस कैप्सूल को इस्तेमाल करने से सर्दी से जकड़न हो जाती है, शरीर में सीने में जकड़न हो जाती है सर्दी से, और सर्दी से खांसी हो जाती है, जुखाम हो जाता है, उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है कफ क्यूब। दोस्तों, ये बहुत अच्छा कैप्सूल है सर्दी के लिए। इंटास कंपनी इसको बनाती है। इसको किसी भी मेडिकल स्टोर से आसानी से प्राप्त किया जा सकता है। इसका बहुत अच्छा रिज़ल्ट है, बहुत अच्छी दवाई है दोस्तों। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।